हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है टेक फॉर मैक चैनल में। हम आज बताने वाले हैं सैमसंग कंपनी के रेफ्रिजरेटर के बारे में, जो कि मैंने 13,700 रुपये में लिया है और ये 3 स्टार की रेटिंग है और काफ़ी अच्छा फ्रिज है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको फ्रिज लेना है तो इस सारी स्पेसिफिकेशन और फीचर के बारे में पहले जान लेते हैं। उसके बाद अगर आपको लेना होगा तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ पर जाके आप परचेस कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बॉक्स पे कुछ इंस्ट्रक्शन मिल जाते हैं, जो कि आपको डिलीवरी टाइम पे ध्यान देना होगा कि कैसा डिलीवर्ड आपका फ्रिज हो रहा है। सो जो डिलीवर करने आता है उसको भी ध्यान देना होगा कि डिलीवर समय उस फ्रिज को कहीं उलट फेर ना कर दें, तो गैस की लीकेज हो जाती है। और जो डिलीवरी लेता भी है उसको भी ध्यान देना होगा कि आपको डिलीवरी सही मिल रही है कि नहीं। सो फ्रेंड्स, इस बात को ध्यान रखिएगा। सो आगे हम इसको खोल लेते हैं और देखते हैं इसके सारे स्पेसिफिकेशन और फीचर के बारे में। सो गाइस, यहाँ पे देख सकते हैं फ्रिज का लुक काफ़ी अच्छा है। इसमें 2 वेरिएंट आता है, एक ब्लू कलर और एक रेड कलर। दोनों ही कलर काफ़ी अच्छा है और इसकी हाइट भी काफ़ी अच्छी है, जो कि मीडियम हाइट बोली जाती है। ना ही ज़्यादा छोटा फ्रिज है, ना ही ज़्यादा बड़ा है। सो फ्रेंड्स, आपको जो कलर चॉइस आ रहा है वो आप दोनों में से चॉइस कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए 3 स्टार में आता है ये फ्रिज, जो कि 189 यूनिट पर ईयर सेव करता है। और स्टार बढ़ती जाती है तो यूनिट पर ईयर जो होता है वो ज़्यादा ही होता है, वो ज़्यादा सेव करता है पर ईयर में। और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा 10 ईयर वारंटी ऑन द कंप्रेसर पर 10 ईयर की वारंटी होती है। और ये डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी के साथ आता है। सो गाइस, यहाँ पे आपको मिलता है 6 टाइप में टेम्परेचर कंट्रोल, जो कि आप मैनुअली कंट्रोल कर सकते हैं अपने हिसाब से। यहाँ पे आपको ब्लू कलर की जो बटन दिए रखी है, जो कि डिफ्रोस्टिंग बटन होती है। जब भी आप फ्रीजर में आइस ज़्यादा जम जाती है तो उसको डिफ्रोस्टिंग करते हैं, तो उसको प्रेस कर देते हैं, डिफ्रोस्ट हो जाती है। और यहाँ पर आपको मिलता है की, जो कि आप फ्रीजर को लॉक कर सकते हैं, इसे ओपन कर सकते हैं। गाइज, यहाँ पे आपको 3 स्लैब्स मिलते हैं, जिससे आप कुछ भी रख सकते हैं। नीचे की तरफ आपको वेजिटेबल बॉक्स मिलता है, जिससे आप वेजिटेबल रख सकते हैं। और एक आइस क्यूब बॉक्स मिलता है, जिससे आप फ्रीजर में रख के आइस बना सकते हैं। ये एक इंस्ट्रक्शंस है, जो कि आपको फ्रिज में जब रखते हैं तो सारी चीज़ को ध्यान देना होगा। ये काफ़ी अच्छा इंस्ट्रक्शन है, जो कि आपको पढ़ना चाहिए। जब भी आप फ्रिज लें तो ये सारे इंस्ट्रक्शन पढ़ लें। और यहाँ पे आपको मिलता है कि वारंटी कार्ड, जो कि आपको स्कैन करके सारी चीज़ यहाँ पे पता कर सकते हैं। और ये वारंटी कार्ड आपको रखना होगा, जब भी आपको फ्रिज में कोई भी दिक्कत आ रही है तो कंपनी से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे एक यूज़र मैनुअल मिलता है, जिससे आपको फ्रिज में सारी चीज़ें पता कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें हैं इसमें, क्या क्या पार्ट्स हैं, और सारी चीज़ें इसमें दे रखी होती है। इसको ओपन करके यहाँ से पढ़ सकते हैं, सारी चीज़ें यहाँ पे दे रखी होती है। सो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कुछ प्रोज एंड कॉन्स के बारे में फ्रिज के, और फ्रिज में क्या चीज़ें अच्छी हैं, क्या चीज़ थोड़ी अच्छी नहीं है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्रोज, क्या चीज़ें इसमें अच्छी हैं। तो सबसे पहले आपको लाइट सामने दिख रही होगी, ये बहुत ही अच्छा लाइट है, वार्म लाइट है और पूरे अच्छे तरीके से फ्रिज में कवर करती है, तो काफ़ी अच्छा रिस्पांस है इसका और काफ़ी अच्छा दिखता है। सेकंड थिंग आती है इसमें 3 स्टार की रेटिंग में 189 यूनिट पर ईयर की सेविंग मिल जाती है आपको, तो 3 स्टार में काफ़ी अच्छा रिस्पांस देती है ये। और थर्ड में आपको मिल जाता है 10 ईयर की वारंटी, जो कि कंप्रेसर पर मिलता है विथ डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी के साथ। और फोर्थ में आपको मिलता है, जब भी आप इन्वर्टर पर कनेक्ट करते हो 2 सीफिल की जो पावर होती है उससे कम कंज्यूम करता है, तो काफ़ी अच्छा है रिस्पॉन्स। और आप यहाँ पे आप देख लीजिए लाइव में लाइट की क्या रिस्पॉन्स है इसमें, और काफ़ी अच्छा दिखता है। जब भी आप ओपन करते हो तो लाइट पूरे फ्रिज में कवर करती है, तो काफ़ी अच्छा दिखता है। यहाँ पे आप बात करते हैं कुछ कॉन्स के बारे में। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले आती है की, जो कि प्लास्टिक की तरह की होती है, ये कभी टूट सकती है, तो ये की अच्छी नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं आप ऊपर की तरफ बॉक्स दिख रही होगी, ये ढक्कन जो है, जो कि ढक ढक करता रहता है, ये अच्छी तरीके से बंद नहीं होता है। और इसमें सारी चीज़ें अच्छी हैं। तो अगर आपको फ्रिज लेना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे, वहाँ से आप ले सकते हैं। अगर आपके फ्रेंड को लेना है तो आप फ्रेंड में शेयर कर सकते हैं इस वीडियो को, ताकि वो देख सके और आप बता सकते हैं कि फ्रिज काफ़ी अच्छा है और वहाँ से ले सकते हैं फॉर वैल्यूएबल मनी। सो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और फ्रेंड में शेयर कीजिए। थैंक यू।